I'll just go through two three things and then you can ask anything if you want. सबसे पहले तो now what we have done in last 1 week, let me share that with you. ठीक है? So we go on the LMS platform and I log in into the course of admin officer DRDO and GSI. So once I log in, this is where I reach and okay. And then I go to this part. Yes, UPSC admin officer PYQs and mocks. Another thing. So last time somebody told me that he could not see schemes and programs of the government. So this is where you'll be able to see them. Development schemes. Click on this, and once you click on this, this page will appear. Okay, on this page, you can see all these different schemes. They are arranged sector wise: education, health, social welfare, industrial promotion, manufacturing, power, civil aviation, foreign trade, skill development. And you can go into any of them. Maybe I go into health and sanitation. Okay, and further I go into that, and this is here, and this is where you'll be able to see all prominent schemes in the health and sanitation sector, started with National Health Policy 2017, then National Health Mission. Then what do we have? Next we have is Mission Indradhanush, PM Atmanirbhar Swasth Bharat Yojana, then P Pradhan Mantri Matru Vandana Yojana, Poshan Abhiyan, Bharatiya Poshan Krishi Kosh, and so Ayushman Shakar Scheme, and Ayushman Bharat Digital Mission, very important program. Okay, and so on. Okay, National Health Resource Repository. So similarly, what we have done, we have prepared the content for all the sectors. You can go into any of them. For example, I go into social security, which is quite relevant to you guys. Atal Pension Yojana, NPS Trader, and so on. So these are, you'll be able to see all different development programs, jitne bhi hain bhi, and they have been arranged sector wise. Okay, great. So this will give you a very good overview of key what government is doing in different programs and in different schemes. Now coming back to our course, and let me go to, again I go to my courses, and this time I want to go into something which we have done in last 1 week: UPSC admin officer PYQs and fresh mock tests. Okay. So guys, what is our plan? So there are 4 PYQs which are available: 2022, 2019, 2018, and 2016. So ये चार एग्जाम ही हुए हैं अब तक एडमिन ऑफिसर के पिछले अराउंड 10 साल के अंदर. ठीक है, सो इसमें यू कैन स्किप 19, 18 एंड 26, लेकिन 22 वाला आप लोग सब लोग अच्छे से एक बार देख लीजिएगा. एंड आई गो इन टू दिस. ठीक है, एंड रादर देन टेकिंग इट एज अ टेस्ट, गो थ्रू दिस, गो थ्रू योअर क्वेश्चन एंड गो थ्रू द एक्सप्लेनेशन एज वेल, वेरी नाइसली रिटन बाई योअर टीम, यू कैन सी दैट. ठीक है, सो दिस इज 2022 पेपर, एंड कहीं भी हम लोग, लेट मी ऑल्सो टेक यू एनी वेयर एंड यू कैन गो इन टू दिस. सो वट आई एम सेइंग, रादर देन टेकिंग इट एज अ टेस्ट, गो थ्रू वट गो थ्रू क्वेश्चंस वन बाय वन एंड गो थ्रू नॉट ओनली आंसर बट आल्सो डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन ऑफ ऑल दिस क्वेश्चंस. ठीक है, सो कमिंग बैक, यू विल गो थ्रू पीवाईक्यूज. ठीक है, पीवाईक्यू 2022 वाला कर लेना, 19, 18, 16 वाला स्किप कर सकते हो. अगर करना भी है तो थोड़े इंग्लिश विंग्लिश के या जो कॉमन टॉपिक्स हैं उनके क्वेश्चन आप देख सकते हो, अदरवाइज इवन इफ यू स्किप दैट इज ऑल राइट. ठीक है, उसके बाद लेट्स कम टू फ्रेश मॉक टेस्ट. ठीक है, तो फ्रेश, तो व्हाट इज योर प्लान? वी आर गोइंग टू गिव यू 8 फुल लेंथ फ्रेश मॉक टेस्ट जो कि हमने अभी इस एग्जाम के लिए बनाया है. ठीक है, सो गो टू एनी टेस्ट एंड गिव इट लाइक एग्जाम ओनली, 2 घंटे इसको बैठ के आराम से अपना पेपर देना. ठीक है, एंड दिस इज आउट इट, सो डू नॉट चेक, जस्ट कीप अटेम्प्टिंग एंड नेक्स्ट पेज, कीप मार्किंग योर आंसर्स एंड देन कीप गोइंग टू द नेक्स्ट पेज. ठीक है, सो ये 8 टेस्ट है जो कि हम लोग आपको अवेलेबल करवा रहे हैं. ठीक है, वंस यू आर डन विद द टेस्ट, उसके बाद उसका आंसर और डिटेल एक्सप्लेनेशन आप लोग देख लीजिएगा. सो अगेन
अब ये जो 8 टेस्ट है, ऐसा रेंडमली हम लोगों ने अभी आई थिंक 6 आर अपलोडेड, एक दो दिन में बाकी 2 भी आ जाएंगे, ठीक है। सो गाइस, ये जो 8 मॉक टेस्ट है, व्हाट इज द ऑब्जेक्टिव? एक तो ऐसा नहीं है कि सब आपको एक जैसा सा दिखेगा, जैसे यूपीएससी भी अपने एग्जाम में थोड़ा अनप्रेडिक्टेबल रहता है, जैसे कि कभी मैथ्स के 10 सवाल आ जाएंगे, कभी 15, कभी 20, इस तरह का भी हिस्ट्री के 5, कभी 15, तो इस तरह 8 में भी ना आपको ऐसे वेरिएशन दिखाई देगा काफी सारा, एंड दिस विल गिव यू वेरी गुड फ्लेवर कि आप एक्चुअल एग्जाम में क्या एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो काफी केयरफुली हमारी टीम ने इसको बनाया कि किसके कितने सवाल रखे हैं पहले से ही प्लान करके, ऐसा नहीं है कि रेंडमली कहीं से भी सवाल इकट्ठा करके हम लोगों ने डाल दिया है। सो गो थ्रू दीज मॉक टेस्ट, ठीक है। अगेन, आइडिया ऑफ मॉक टेस्ट इज नॉट ओनली टू लर्न, इसमें जो करंट अफेयर के सवाल हैं वो सब चीजें हैं, वो सब काफी मतलब लेटेस्ट वाले ही हैं, एंड यू विल गेट लॉट ऑफ रियल टाइम एक्सपीरियंस जो आपको एक्चुअल एग्जाम में भी होने वाला है। ओनली डिफरेंस इज आपका पेपर अब की बार पेन एंड पेपर है, दिस इज ऑनलाइन, बट दैट शुड नॉट टेक मच ऑफ अ डिफरेंस। तो आपको यहाँ से आके एक एक करके आपको अपना मॉक टेस्ट देना है एंड स्टार्ट अटेम्प्टिंग। सो वंस अगेन, PYQ 4 है, एक करना काफी है। इससे पहले वाले करने के लिए क्यों मना कर रहे हैं? क्योंकि क्योंकि उसके बाद सिलेबस चेंज हो गया था, सो थोड़ा डिफरेंट है। और वैसे भी यूपीएससी आरटीज में जिस तरह के सवाल 2015, 2016, 2017 में आते थे, और जिस तरह के सवाल 2023-24 में आते हैं, वो चीजें काफी हद तक अब बदल चुकी हैं। बदलाव क्या है, डिफिकल्टी लेवल थोड़ा सा बढ़ता जा रहा है, इवन मैथ्स के एप्टीट्यूड के सवाल आप देखोगे, सो दे हैव गॉट सिंसियर डिफिकल्टी लेवल, सम मॉडरेट डिफिकल्टी लेवल, उसमें सिंसियरली आप काम करोगे तभी वो सब सॉल्व हो पाते हैं, ऐसे थोड़ा डिफिकल्ट रहता है। ऐसा नहीं है कि मुझे मैथ्स आता है तो मैं उतने ही अंडरस्टैंडिंग से ही कर लूंगा, जो कि 2015-16 के आसपास लोग कर पाते थे, बट नाउ डेफिनेटली थिंग्स आर चेंजिंग ओवर द ईयर्स, ठीक है। ओके, सो दिस वॉज अबाउट PYQs एंड फ्रेश मॉक टेस्ट, ठीक है। अब एक सब्जेक्ट है जो हमारा डिस्कस करने के लिए बचा है, वो क्या है? फाइनेंशियल मैनेजमेंट। अब जो फाइनेंशियल मैनेजमेंट वाला कोर्स है, इसके ना दो ऑफ शूट है, ठीक है। एक तो जो टिपिकल फाइनेंशियल मैनेजमेंट का कोर्स होता है किसी भी MBA की क्लास में या MCOM की क्लास में, दैट इज योर सिलेबस। एक FM का दूसरा पार्ट भी है। दूसरा पार्ट क्या है कि व्हाट इज प्राइमरी मार्केट, व्हाट इज सेकेंडरी मार्केट, व्हाट RBI इज डूइंग एंड ऑल दोस थिंग्स, ठीक है। अब जो सेकेंडरी पार्ट है कि जो प्राइमरी मार्केट, सेकेंडरी मार्केट, पेमेंट बैंक, RBI, ये सब लोग क्या कर रहे हैं, इसको मैं पार्ट टू बोलता हूँ अभी फॉर द पर्पज ऑफ डिस्कस, ठीक है। ये जो सेकेंड पार्ट है, इसके बारे में अभी हम मैं आपको बताऊंगा थोड़ा सा। जो पार्ट वन है, विच इज टिपिकल फाइनेंशियल मैनेजमेंट, जिसमें लोग क्या पढ़ते हैं कि फाइनेंशियल मैनेजमेंट होता क्या है, व्हाट इज टाइम वैल्यू ऑफ मनी, व्हाट इज कॉस्ट ऑफ कैपिटल, व्हाट इज कैपिटल स्ट्रक्चर, हाउ डू वी मेक डिविडेंड डिसीजंस, और वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट, ये टिपिकल फाइनेंशियल मैनेजमेंट है। अब ये अपने आप में एक लंबा छोटा सा कोर्स है, और जो कि अपने आप में, हालांकि यहाँ पूरा दिए भी, यू गाइस कैन सी इट, फाइनेंशियल मैनेजमेंट का कोर्स है, यहाँ जाओगे तो इसमें आपको खूब सारा दिखाई देगा। लेकिन आप लोगों के लिए हमारी क्या सलाह है, अभी आप इसको मत करना, ये अच्छा खासा लंबा चौड़ा कोर्स है, ठीक है, इसको आप रुक जाना। सो नेक्स्ट वीक व्हाट आई एम प्लानिंग कि पूरे फाइनेंशियल मैनेजमेंट में अप्रोक्सीमेटली जो सारे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, 35 से 40, आई विल आइडेंटिफाई देम एंड आई विल टेल देम कि उसको कैसे पढ़ाई करना है, ठीक है। क्योंकि फाइनेंशियल मैनेजमेंट में थोड़ा सा कुछ लोग ऐसे हैं जिनका बैकग्राउंड नहीं है, तो उनको पढ़ने में और भी ज्यादा समय लगेगा या फिर वो होगा। सो आई विल आइडेंटिफाई अ लिस्ट ऑफ 35-40 टॉपिक्स। तो मेरा आइडिया ये है कि उस क्लास में मैं आपको जो ये करने को दूंगा, और जब आप इसको करोगे तो आई थिंक 2-3 घंटे में आपका हो जाना चाहिए, पूरा FM 2-3 घंटे में आपको कवर हो जाना चाहिए। बट फॉर दैट आई हैव टू डू सम होमवर्क, जिसको करने में मुझे टाइम लगेगा अभी, बट जब मैं आपको दूंगा नेक्स्ट वीक, तो आप अप्रोक्सीमेटली 3-4 घंटे में आपका FM का कोर्स खत्म हो जाएगा। तो FM को हम लोगों ने आपको दे दिया है यहाँ पर जाके, ये पूरा जैसे टाइम वैल्यू ऑफ मनी के अंदर जाता हूँ ये है, पर आप इसको रहने देना, अभी कुछ मत करना, ठीक है। ठीक है, अभी आई विल टेल यू इन द नेक्स्ट क्लास की क्या करना है, कैसे करना है। सो गिव मी सम टाइम, लेट मी बिल्ड समथिंग ऑन दैट। सो आइडिया इज कि हमारे पास टाइम काफी कम है, तो क्या कर सकते हैं कि किस तरह के सवाल आते हैं। अब मैं आता हूँ पार्ट टू पे। तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट के दो पार्ट थे, एक तो जिसका मैंने अभी बात किया, ये कोर्स दिखाया, ठीक है। एक दूसरा फाइनेंशियल मैनेजमेंट का पार्ट है जो कि हम लोगों ने यहाँ लिखा हुआ है इकोनॉमिक डेवलपमेंट के नाम, ठीक है। सो गाइस, इससे भी काफी बार, पिछली बार भी 2022 में भी सवाल आए हैं, इससे भी सवाल आते हैं। सो इसके अंदर जो टॉपिक है कि
कि आरबीआई क्या करता है, बैंकिंग सेक्टर, ठीक है, यू कैन सी। उसके बाद मॉनिटरी एंड फिस्कल पॉलिसीज, फाइनेंशियल सेक्टर रिफॉर्म्स, इसमें एनपीए वगैरह का बात होगा। फिर फाइनेंशियल मार्केट, जैसे फाइनेंशियल मार्केट के अंदर जाके आपको दिखाता हूँ मैं थोड़ा सा, ठीक है। फाइनेंशियल मार्केट के अगर हम अंदर जाते हैं तो व्हाट इज मनी मार्केट, व्हाट इज कैपिटल मार्केट, इक्विटी मार्केट, डेट मार्केट, बॉन्ड क्या होता है, डिबेंचर क्या होता है, डेरिवेटिव्स क्या होते हैं, सेकेंडरी मार्केट क्या है, स्टॉक एक्सचेंज क्या है, इन सब से अच्छे से गो थ्रू कर लेना, ये एग्जाम में आते हैं, ठीक है। कमिंग बैक टू नेक्स्ट पार्ट ऑफ दिस, विच इज डेवलपमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, अगेन ये भी आप देख लेना कि सिड भी क्या करता है ये। जो उसके बाद म्यूचुअल फंड क्या है, एनबीएफसी क्या है, इंश्योरेंस के कुछ कॉन्सेप्ट हैं इसके बाद, फिर फाइनेंशियल इंक्लूजन एंड डिजिटल पेमेंट, ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सेबी क्या करता है, प्राइवेट इक्विटी क्या होता है, क्रेडिट रेटिंग एजेंसी क्या करती है। आई थिंक ये कोर्स पूरा आपका हो जाना चाहिए अप्रोक्सीमेटली 10-15 घंटे में, अगर आप अच्छे से एक बार इसको शुरू करोगे। सो गो थ्रू ऑल दिस। सो ये जो मैंने आपको पूरा अभी मैंने जो दिखाया आपको ये वाला कोर्स, ठीक है। सो गाइज, इस वाले कोर्स का ना दो ऑब्जेक्टिव है, एक तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट के जो पार्ट टू की मैंने बात की ये उसका पार्ट है, सेकेंडरी जो ये वाला कोर्स है दिस इज ऑल्सो पार्ट ऑफ जो हमारे सिलेबस में कीवर्ड है इकोनॉमिक एंड सोशल डेवलपमेंट, उसमें जो चीजें कवर होती है वो उसमें कुछ चीजें इस मतलब वो इससे कुछ ओवरलैप है। सो वंस अगेन, कुछ चीजें जो फाइनेंशियल मैनेजमेंट के कोर्स में है और कुछ चीजें जो सिलेबस का कीवर्ड है इकोनॉमिक एंड सोशल डेवलपमेंट, उसमें ओवरलैप है, जैसे कि यही वाली बात प्राइमरी सेकेंडरी मार्केट क्या होता है, ठीक है। सो गो थ्रू दिस कोर्स वेरी केयरफुली, इसको आपको अच्छे से करना होगा। बाकी जब आप अगली बार सेशन करेंगे उसमें आई विल बिल्ड समथिंग फॉर यू गाइस, उसमें बना के लाऊंगा कुछ 35-40 चीजें फाइनेंशियल मैनेजमेंट की करने के लिए, और उससे हमारा मोटा मोटा सारा काम हो जाना चाहिए, ठीक है। सो दिस वाज ऑल फ्रॉम माय साइड। एक बार करंट अफेयर भी देख लेते हैं, हमारी टीम ने कितना बना दिया, वेयर वी हैव रीच्ड, लेट मी गो टू करंट इवेंट्स, ठीक है। सो सितंबर 22 से हम लोगों ने शुरू किया है, जनवरी ये 22 है, पिछले साल का इकोनॉमिक सर्वे, बजट, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर तक हम लोगों ने करंट अफेयर बना दिया है। नवंबर, दिसंबर, जनवरी का बाकी है, फरवरी का शायद आप लोगों को जरूरत नहीं है, 9 मार्च का तो आपको पेपर, या कम से कम 1.5 महीने पहले तो आपका पेपर बन ही जाता है। सो जनवरी तक हम लोग करेंगे, तो आई थिंक नवंबर, दिसंबर, जनवरी 3 महीने का बाकी है, आई थिंक मोटा मोटा बन जाना चाहिए अगले हफ्ते 10 दिन के अंदर ही। उसके बाद इस साल का यूनियन बजट भी हम लोगों ने यहाँ बना के लगा दिया, जो अभी हुआ था, यू कैन गो थ्रू यूनियन बजट फ्रॉम हेयर, ठीक है, उसका आप देख लीजिएगा अच्छे से, यूनियन बजट में जो जो चीजें हैं। उसके अलावा यस, ये यूनियन बजट है। इकोनॉमिक सर्विस तो इस साल हुआ ही नहीं, ध्यान रखना इस बात का। तो ठीक है, सो दैट्स ऑल फ्रॉम माई साइड। अब मेरी तरफ से जो करना बचा है वो क्या है कि फाइनेंशियल मैनेजमेंट के कोर्स के लिए आई हैव टू डू समथिंग जिससे आप लोग इसे जल्दी से कर पाओ। बाकी दैट्स बाकी एवरीथिंग ऑल एवरीथिंग एल्स हम लोगों ने आप सो से बातचीत करके हमने बता दिया है, बाकी मेहनत करना आपका काम है। ठीक है, सो गाइस लेट्स टेक अप, अगर किसी कुछ पूछना है तो जस्ट रेज योर हैंड वन बाय वन और हम लोग बात कर लेते हैं, एंड अदरवाइज वी विल वाइंड अप। लेट्स स्टार्ट विद अमित। हाँ जी अमित, प्लीज बोलिए। अमित, सर गुड इवनिंग हाँ जी अमित बोलिए। हाँ सर, मेरे दो डाउट हैं सर। एक, हाँ क्या इकोनॉमिक एंड सोशल डेवलपमेंट सिलेबस का पार्ट है क्या इसका? और दूसरा सर, जी, दूसरा सर, मैंने कोर्स लिया था इन नवंबर, हाँ उसमें 8 फुल लेंथ मॉक टेस्ट है, तो वो हाँ और सेम है होंगे या सर डिफरेंट होंगे? सेम नहीं सेम ही है ये सब। हमने ही तो होंगे ना? मॉक टेस्ट अभी अपलोड किए हैं, आपके पास नवंबर में तो आना नहीं चाहिए, कहीं आपके पास कहाँ से आया। हमने मॉक टेस्ट अपलोड ही पिछले हफ्ते में करने शुरू किए हैं। सर उसमें तो मुझे, मैंने चेक किया था कल भी, रादर चेक किया था और पहले भी किया था इन जनवरी, उसमें 3 अपलोडेड थे, मैंने देखे भी थे, देखे थे। हाँ, मैंने 8ों चेक नहीं करे थे कि 8 अपलोडेड है या नहीं, पर शो अभी करता होता करेक्ट, आपकी बात सही है, 3 था और अभी हमने उसको 6 कर दिया, अब 2 और हम लोग करेंगे अपलोड। जी सर। एक यही वो वाला आपके इकोनॉमिक पास, सोशल अच्छा डेवलपमेंट वाला, आपको जो स्क्रीन पे भी दिखाई दे रहा है यही आपका कोर्स है राइट? नहीं सर, मैंने टेस्ट सीरीज ली हुई है, आपने आपने एक बार हमारी मैंने टीम से बात कर 2022 लीजिएगा। में आपसे सर ये, तब तो प्रिंटेड बुकलेट्स हमको प्रोवाइड हुई करेक्ट, थी, हाँ तब ये वाला तब मैंने प्लेटफॉर्म लिया तब था, था नहीं। तो यस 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 मेरे पास तो सारी चीजें तो थी, तो इस वजह से मैंने ये वाला कोर्स अभी लेने की जरूरत पड़ी नहीं। टेस्ट सीरीज मैंने ली आपने थी।
आप एक बार ना हमारी टीम से फोन से बात कर लीजिएगा। सो बेसिकली हुआ क्या है, पहले हम लोग क्या करते थे कि प्रिंटेड बुकलेट दे दिया और एक दूसरा प्लेटफॉर्म है जहां सारे सवाल होते थे, ठीक है। अब हमने क्या किया है, इन दोनों चीजों को मर्ज कर दिया है। अब जो बुकलेट का कंटेंट है और सवाल है वो सब एक ही जगह आपको दिखाई देगा, ऐसे जैसे अभी आपके सामने दिखाई दे रहा है, ठीक है। जी सर, किसी भी लेकिन सर टॉपिक के मुझे आप, इकोनॉमी, हाँ बोलो बोलो। सॉरी मैं इंटरप्ट कर रहा हूँ, कोई क्योंकि लास्ट टाइम भी और जहां तक मैंने भी सिलेबस देखा इकोनॉमिक एंड सोशल डेवलपमेंट का, मुझे उसमें दिखा नहीं है, एक बार प्लीज वो कंफर्म कर दीजिएगा सर। एक सेकेंड, अभी आपके सामने हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। सो जो मतलब सी अगेन उसका ना करंट अफेयर वाला सेगमेंट भी उसका पार्ट है, ठीक है। सो गिव मी अ सेकेंड, है। सो लेट मी गो टू, यू कैन सी माय स्क्रीन, राइट? एडमिन ऑफिसर डीआर सिलेबस, ठीक है। खोल लेते हैं और सिलेबस में हमारा लिंक की हम खोल लेते हैं हिडन पैरेटस का, ठीक है। इसके अंदर जाते हैं। सो हमारा सिलेबस है, ये तो पुराने वाला सिलेबस है, ठीक है। नए वाला सिलेबस ये वाला है, करेक्ट। हाँ, अब यस, जो ये जो यहाँ कीवर्ड है ना, ये डेवलपमेंट इश्यूज ये वाला, ठीक है। यहाँ जो कीवर्ड आपको दिखाई दे रहा है अभी, सो इसमें हम दोनों चीजें कवर करते हैं। अब देखो, ये जो मैं आपको बताया इकोनॉमिक डेवलपमेंट वाला चीज, ये क्यों आया, कहाँ से आया, ठीक है। तो वो समझने के लिए हम क्या करते हैं, एक बार लेट मी, आई थिंक आपने अपने आप को अनम्यूट कर दिया है। सो आर यू देयर अमित? मैं आपको दोबारा से अनम्यूट करता हूँ, आपने म्यूट। जी हाँ अमित, सर, आर यू सॉरी देयर? मैंने, हाँ जी, हाँ हाँ जी हाँ सर, आई एम हियर ओनली सर, थैंक कोई यू बात सर। नहीं अमित, एक सेकेंड बस, है। लेट मी ट्राई लुकिंग एट समथिंग। ओके, सो व्हाट आई एम ट्राइंग टू डू, मैं ना 2022 का जो पेपर है ना वो एक बार निकालने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। जी सर, मेरे वो वर्बेटिम मैंने ओह दिया भी था, मुझे याद भी है, जस्ट इन केस ऑफ कोई, कोर्स, मैं हाँ बस एक सेकंड लगेगी, कोई बात नहीं। यूपीएससी, जी हाँ मतलब आई कैन इवन गो ऑन माई प्लेटफॉर्म, ऐसा ही करते हैं, चलो उसी पे चलते हैं। ठीक है सर, जो प्लेटफॉर्म पे जो 2022 वाला पेपर अपलोड किया है, सो लेट्स गो देयर, ठीक है। हम लोग यहाँ गए और PYQ 2022 वाला PYQ है, ठीक है। ओनली थिंग इज कि यहाँ मुझे हल्का सा उसको ढूंढना पड़ेगा, ठीक है। अटेम्प्ट में हम लोग जाते हैं तो अप्रोक्सीमेटली शायद 50 के बाद ही चेक करते हैं, नेक्स्ट नेक्स्ट करके, ठीक है। 50, ये क्या है, जैसे जनरल साइंस, जनरल जी साइंस, ठीक है। अगर 51 जनरल साइंस है तो माई गैस इज 55, सीधा चलते हैं 56 पे, देखते हैं क्या है। 56 इज पॉलिटी, देन 61 देखते हैं, 61 इज अगेन पॉलिटी, 66 देखते हैं, 66 इज मैथ्स, ठीक है। तो मैं पहले ही जाता हूँ, मुझे नहीं, कहीं था जहाँ तक मुझे याद है, 50 जनरल साइंस पॉलिटी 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 हिस्ट्री 58, हिस्ट्री सो 62, 62 ओके, मैथ्स मैथ्स 6, ओके दिस इज आल्सो मैथ्स, सो लेट मी गो टू 67 नाउ, 67 इज आल्सो मैथ्स, लेट मी गो टू 71, 71 इज आल्सो मैथ्स, 73 इट्स मार्केटिंग, 76 ओके, 78 अगेन मार्केटिंग, 80 ओके, आई थिंक दिस शुड, आई शुड वेयर आई शुड फाइंड इट, ठीक है। 81, ठीक है। टैरिफ एंड ट्रेड 82, दिस इज अकाउंटिंग 83। हाँ, अब जैसे ये वाला सवाल आप देखो, व्हाट इज सर एसआईपी, एस जी कि एसआईपी म्यूचुअल फंड में क्या होता है, करेक्ट? जी लुक एट दिस सर, क्वेश्चन, उसके बाद लेट्स लुक एट समथिंग एल्स। अच्छा, दिस इज अगेन एफएम। अब ये वाला सवाल देखो आप, बिल्कुल कि सिक्योरिटी मार्केट्स को कौन देखता है, सेबी या आरबीआई, ठीक है। तो अगेन दिस इज मार्केट, सो एनीवे वी हैव सीन टू क्वेश्चंस, ठीक है। सो दिस इज द आइडिया। सो आइडिया इज कि अब ये देखो, तीसरा फिर मिल गया हमें, जी बीएससी सेंसेक्स में कितनी कंपनी आती है, ठीक है। अब हमें 3 सवाल पे लिखे, अब ये तीनों चीजें जो है ना, दे आर नॉट लाइक टिपिकल फाइनेंशियल मैनेजमेंट, वो नहीं है जो मैंने आपको सिलेबस बताया, जो एमबीए के लोग अपनी क्लासेस में पढ़ते हैं, करेक्ट।
जी सर, तो इसको हम, या तो हम इसको एफएम का पार्ट मान लेते हैं, हमारी मर्जी है मानना जो भी है, या फिर हम इसको इकोनॉमिक इश्यूज या उस सब का पार्ट मान लेते हैं, तो तुम इसको इंडियन इकोनॉमी बोल सकते हो अगर तुम्हें मन है तो। मतलब करना ये है, अब तुम जिसका पार्ट मानना वो तुम्हारी मर्जी। जी, वो बेसिकली पेरिफरी में गए थे, और इवन करंट में भी उन्होंने वो सेबी की ने एक जो बॉडी फॉर्म करी थी हाँ 2022 इन्वेस्टर्स इंटरेस्ट के लिए, वो भी हाँ करंट सेबी का क्वेश्चन पूछा था, पेरिफरी हाँ में पूछते हैं सर, बिल्कुल बात हाँ ठीक है सर। तो वो ठीक है। अगेन जो अच्छा, जो मैंने आपको बोला ना कि नेक्स्ट वीक में मैं एफएम का 35-40 कुछ टॉपिक्स निकाल के कुछ एक आप लोगों को करने का कुछ प्लान करता हूँ, उसका भी ऑब्जेक्टिव ये है कि ना ज्यादा डीप में नहीं पूछते हैं। अब तुम एमबीए वाला एफएम नहीं तुम लोग पढ़ने का जरूरत है अभी, ठीक है। उसका भी ऑब्जेक्टिव वही है कि ताकि लेट्स डू सम रियलिस्टिक वर्क, कि जिससे ना कि हम आपको यहाँ से बोल के चले जाएं ये कर लो वो कर लो वो कर लो, अब टाइम भी कम है, राइट। उसका जी ऑब्जेक्टिव सर, वही है कि मेरा आइडिया ये कि एफएम को ना मैं बिल्कुल आपका ना 4-5 घंटे का कम से बस कोर्स बना देना चाहता हूँ, उतना करेंगे, लेट्स गो एंड लेट अस सी उस एग्जाम में कितना अच्छा हमारा ये चीज काम कर पाता है, विल सी। जी सर, न्यूमेरिकल्स तो नहीं पूछे थे, और इस नहीं बार भी नहीं कम एक्सपेक्टेड है कि एफएम के नहीं नहीं न्यूमेरिकल्स यार, के साथ। रहन दो, बिल्कुल मतलब ही नहीं है, जी सर, मतलब ही नहीं थैंक यू बिल्कुल। सर। ठीक है, ओके, सो लेट्स गो टू नेक्स्ट पर्सन, और हम लेट्स स्पीक टू नाउ मोहित। हाँ जी मोहित, प्लीज बोलिए। हाँ हेलो जी मोहित बोलो। सर, दो क्वेश्चन है। फर्स्ट तो है कि आरटीआई का कोई वीडियो नहीं है क्या अपलोड? आरटीआई का बिल्कुल, आरटीआई की क्लास ना पॉलिटी की क्लास के अंदर होगी। बट सर वीडियो नहीं मिला मुझे, वो अपने जो वो ना डीटीएच प्लेयर अच्छा ठीक है, उस पर भी वैसे तो नहीं है, था पॉलिटी के अंदर अपलोड करा होना दीजिए चाहिए, जरूर। नहीं आता, एक बार विल चेक इट एंड आपको ना कल तक आपको इसमें हो जाएगा, उसमें क्लास हुई है अच्छे ओके, से। और सर सेकंड ये कि जो ये डेवलपमेंट स्कीम्स है ना अपने इश्यूज के अंदर, इसकी क्या अप्रोच है पढ़ने की, काफी सारी है, और लास्ट 10-15 दिन में कैसे इसकी अप्रोच कर रहे हैं, एग्जाम में भी 5 क्वेश्चन बस लास्ट 10 के देखो आ गए थे। देखो, एक चीज और भी है, जो यूपीएससी की आरटीज है ना, हाँ सर, उसमें सिविल सर्विसेज की तरह इतना अंदर वो नहीं जाता यूजुअली, कि भाई जैसे नरेगा में 100 रुपए मिलते हैं, 200 रुपए मिलते हैं, क्या कंडीशन है, ऐसे सर मोटा मोटा सा ही पूछता है वो कि क्या स्कीम है, ये स्कीम किसके लिए है, किस मिनिस्ट्री की है, तो एक बार बस पढ़ते चले जाओ। बाकी उसमें कम करने का कोई तरीका तो हमारे पास भी नहीं है कि मैं आपको बताता हाँ हूँ कि ये सर, पढ़ लो ये नहीं पढ़ लो, बस पढ़ते चले जाओ, उतना याद आ जाए तो काफी अच्छा। ओके सर, ठीक है, ठीक सर, ओके, थैंक यू सो मच मोहित, लेट्स स्पीक टू अंशुमन। हाँ जी अंशुमन, प्लीज बोलो। अंशुमन, हेलो सर। हाँ जी अंशुमन बोलो। सर, इफ यू आर अटेम्प्टिंग द टेस्ट सीरीज, तो एक मतलब बेंचमार्क स्कोर क्या होना चाहिए कि इतना पे आदमी कंफर्टेबल फील करे, या अगर इससे कम आ रहा है तो बहुत मेहनत की जरूरत है टाइप का? देखो पक्का जो अच्छे से किया है तो 70 से 80 के बीच में टारगेट तो करना ही चाहिए हमें फॉर दीज टेस्ट, ठीक है। 70 to 80% या 70 to 80 questions? क्वेश्चंस ओके ओके 120 में से, सर, लेकिन लेकिन फाइनल एग्जाम में जो यूपीएससी वाले लेंगे उसमें ये मन सोच के मत जाना कि मुझे इतना करना है। एक बार ना पिछले हफ्ते वाला जो हमने सेशन किया था 15 फरवरी को, वो जरूर हाँ देख लीजिएगा, सर, उसमें ना कट ऑफ की हमने बात की थी इत्मीनान से कि यस सर, कितना स्कोर करना है। उसमें सभी लोगों से मेरा अनुरोध है कि एक बार वो वाला वीडियो प्लीज आप लोग देख लीजिएगा, काफी जरूरी है ये। ठीक है, सो लेट्स स्पीक टू नाउ श्वेता। हाँ जी श्वेता प्लीज बोलिए। श्वेता, श्वेता यू हैव टू अनम्यूट योर सेल्फ एंड स्पीक अप। ओके सर, हाँ जी आप हेलो प्लीज बोलो। सर, हाँ जी बोलो। सर पार्ट है ना, ए है ना सर, पार्ट ए एंड पार्ट बी है ना, टू पेपर्स दे रहे ना। ओके हाँ हेलो, यस सर, पार्ट ए में कितना मार्क्स है सर? टोटली प्रेजेंटली 300 मार्क्स है ना सर, पार्ट एंड बी। यस ओके। पार्ट ए, सो पार्ट ए पार्ट बी क्या है? पार्ट ए इज नथिंग बट योर इंग्लिश, ठीक है। तो जो आपका सिलेबस है ना, उसमें यूपीएससी ने क्या किया है, एंड गिव मी अ सेकेंड, लेट मी, आई थिंक सिलेबस मेरे पास स्लाइड में भी होगा, गिव मी अ सेकेंड, ठीक है। यस सर, प्रीवियस दे आर गिवन 200 मार्क्स क्वेश्चन पेपर सर, नाउ वेट प्रेजेंट दे आर गिवन 300 ना। वेट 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 वेट, बट दिस इज नॉट गुड, ये सब तो आपको अभी तक पता होना चाहिए। एनी वे, सो दिस इज द ओल्डर सिलेबस एक्चुअली। यस,
So on your right hand side, you can see the syllabus, right? On the right hand side, correct? ठीक है. So part A हाँ is सर, nothing but English, ठीक है? So generally out of यस सर, 120, there are 20 questions from English. Other than this, I don't know why UPSC has done part A, part B. Otherwise, there is no significance. There is no reason why syllabus should be written as part A and part B. The only thing सर, which we have seen is that in part A in English, in all exams there are 20 questions which have come. बाकी के क्वेश्चन में वेरिएशन भी होता है फॉर द अदर टॉपिक्स, बट इंग्लिश के हर बार 20 ही सवाल होते हैं. सर अब प्लीज, प्रीवियस क्वेश्चन पेपर दे आर गिवन 200 मार्क्स सर, नाउ प्रेजेंट तो दे आर 300 मार्क्स। वेट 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 वेट, जस्ट फॉरगेट अबाउट इट. लेट अस हाँ, नॉट, व्हाई व्हाई दे आर, हाउ मेनी क्वेश्चंस दे आर एक्सपेक्टिंग, हाउ मेनी क्वेश्चंस दे आर गिवन पार्ट ए यस एंड हाउ दैट, मेनी क्वेश्चंस दे आर गिवन पार्ट बी, आई वांट टू नो सर अबाउट ओके दैट। ओके ओके. 20 questions पार्ट ए, 100 questions पार्ट बी. ओके, टोटल 120 questions, ईच क्वेश्चन ऑफ 2.5 मार्क्स, सो दैट बिकम्स 300 मार्क्स. ओके ओके सर, एंड वन मोर थिंग, इन प्रीवियस इंग्लिश क्वेश्चन पेपर हाउ इट इज लाइक दैट ओनली दे आर गिवन सर, एंड जस्ट गेसिंग पर्पस कम अगेन, सॉरी कम अगेन. सर, प्रीवियस क्वेश्चन पेपर दे आर नॉट गिवन पार्ट ए एंड पार्ट बी ना सर, हाउ दे आर गिवन प्रीवियस इंग्लिश क्वेश्चन पेपर लाइक दैट ओनली, नाउ ऑल्सो दे आर गिवन लाइक दैट ओनली क्वेश्चन, वेट वेट वेट, सी व्हाई आर यू सो वरीड अबाउट पार्ट ए पार्ट बी. बिकॉज सर अबाउट गेसिंग इज इम्पोर्टेंट ना सर, इफ पार्ट ए विल, वी आर अटेंडिंग पार्ट ए विल बी गेटिंग गुड मार्क्स, आफ्टर दैट ओनली दे आर सेलेक्टिंग पार्ट बी ना सर, नो, इफ देयर इज आई हैव नथिंग लाइक फेल्ड दैट. इन पार्ट ए श्वेता श्वेता श्वेता, व्हाट आर यू डूइंग? सर, यू इफ आई प्लीज एम प्लीज से प्लीज पार्ट प्लीज बी आई एम ओके, रिटर्निंग लिसन टू मी श्वेता, यू हैव टू स्टॉप, सर सर यू हैव सर स्टॉप, यू हैव टू स्टॉप योर माइंड, सॉरी स्टॉप सर इट, लिसन टू मी, इट्स वेरी सिंपल. देयर आर 120 questions. यू हैव टू जस्ट यस मैक्सिमाइज योर स्कोर. इट डजेंट मैटर हाउ मच यू गेट फ्रॉम पार्ट ए और पार्ट बी. सो जस्ट फॉरगेट अबाउट पार्ट ए पार्ट बी स्टोरी. इट डजेंट मेक एनी सेंस. इट हैज नो इम्पोर्टेंस. देर इज नो कट ऑफ अ पार्ट ए पार्ट बी. देर इज नो इंडिविजुअल कट ऑफ. हाँ, ओके ओके सॉरी सर, जस्ट ओके जस्ट ओके जस्ट मैक्सिमाइज योर स्कोर. जस्ट कवर द सिलेबस. फॉरगेट एवरीथिंग एल्स. फॉरगेट अबाउट हाउ ओके मेनी मार्क्स. फॉरगेट अबाउट पार्ट ए पार्ट बी. जस्ट रिमेंबर देर आर गोइंग टू बी 120 questions एंड यू हैव टू जस्ट मैक्सिमाइज योर स्कोर फ्रॉम वेर एवर यू कैन. इट्स अप टू यू. ओके ओके सर, ओके सर, ओके, थैंक हाँ, डोंट वरी टू मच. सर। हाँ, ओके नॉट लाइक दैट सर, प्रीवियस क्वेश्चन पेपर 209, अब दे आर देन थ्री 300 मार्क्स एंड पार्ट एंड पार्ट बी दे आर डिवाइडेड, दैट्स व्हाई आई एम वरीड अबाउट सर। सी सी, यू नो इट वाज हैप्पी. आई नो व्हाट यू आर स्पीकिंग. आई डोंट वांट टू गो इनटू दैट बिकॉज़ दैट इज नो मोर रेलेवेंट. बट स्टिल सी, अर्लियर इन यूपीएससी आरटीज समटाइम्स देयर वर 100 questions आल्सो. ओके, बट नाउ कंसिस्टेंटली देर आर 120 questions एंड दोज 100 question 200 marks. दैट वॉज अराउंड आई डोंट नो 8 9 years बैक. ओके सो फॉरगेट अबाउट सर, दोज डेज नाउ. भूल जाओ सब. अभी ओके जस्ट कवर द सिलेबस. ये सब डिस्कस करना बंद करो. ठीक है, ओके, ऑल द बेस्ट. हाँ ओके ओके थैंक, यस अग्रवाल, प्लीज बोलिए. हाँ अग्रवाल, प्लीज स्पीक अप. आई डोंट हैव योर फुल नेम. हाँ जी प्लीज हेलो, बोलिए. हाँ जी प्लीज यस बोलिए. सर। सर मेरे को ना आपसे पूछना था कि हम लोग कुछ क्वांट वगैरह में जो न्यूमेरिकल एबिलिटी है उसमें कुछ थोड़ा शॉर्टलिस्ट कर सकते हैं। बिल्कुल कोई तरीका नहीं है. उसका एक सिलेबस है, ठीक है? उसमें 36 37 टॉपिक्स हैं. कहीं से भी कुछ भी सवाल आता है. मतलब ऐसा कुछ नहीं है कि जैसे जैसे ऐसा जैसे नहीं है कि टॉप 10 कर लेके मैं स्टार्ट, मतलब हम लोग एटलीस्ट ऐसे कर लेंगे कि प्रायोरिटी इसको देनी है, फिर हम थोड़ा कम कम करते चलें। जो नहीं है सो नहीं है. श्वेता सॉरी, व्हाट इज योर नेम? तरनी अग्रवाल, तो कुछ ऐसा नहीं है. आई मीन सी अगेन, जो जैसे हम लोग अगर हम एप्टीट्यूड का कोर्स कोई भी करते हैं ना, फॉर एग्जांपल हमारे दिमाग में ये चीज होता है कि चलो टाइम स्पीड डिस्टेंस तो इंपॉर्टेंट टॉपिक, इसका सवाल तो आएगा ही आएगा, राइट? पर मैं आपको ऐसे वाले पेपर दिखा दूंगा जहां उसका एक भी सवाल नहीं होगा. सो न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड, रीजनिंग, क्वालिटी, जनरल साइंस,
ये ऐसे टॉपिक है जिनमें ना, अगर मैं कुछ भी आपको बता रहा हूँ तो मतलब बेवकूफ बनाने वाली बात है, कुछ नहीं ऐसा हो सकता। जो कहीं से भी कुछ सवाल उठ के वो लोग डाल देंगे, एंड वी हैव सीन मेनी पेपर्स, इनका पूरा सिलेबस ही करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि इससे तो सवाल आता ही आता है, नथिंग लाइक दैट। एंड सर, करंट इवेंट्स हम लोग कब से कब तक कवर करें? मतलब जनवरी तक कर लें, अप्रोक्स कब अभी से? अभी हमने आपको 1.5 साल का दिया है मोटा मोटा, ठीक है? तो मतलब देख लो आप जितना भी कर सकते हो, 1.5 साल का हम आपको दे रहे हैं, तो 1 का कर लो, 1.5 का नहीं कर पा रहे हो। एक का कर लें। ओके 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 ठीक है सर। बाकी तो मतलब क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं, बस थोड़ा क्वांट का ही है, बट ठीक है, लेट्स सी। नहीं, लेकिन उसको ना कर भी लो, ऐसे छोड़ना मत, ठीक है? सिर्फ क्वांट क्वांट वाले लोगों के लिए, जो मुझे जो लगता है, ठीक है, जो तुम लोग कर सकते हो, एक रीजनेबल जो टारगेट हो सकता है कि पूरा जो, अच्छा, एक क्वांट के कोर्स में हम लोग जाते हैं पहले ना, उसके बाद उस, सो कहाँ गया, क्वांटिटी एप्टीट्यूड, ये रहा न्यूमेरिकल एबिलिटी एंड रीजनिंग, ठीक है? अब जो पूरा सिलेबस है ये, नंबर सिस्टम, प्रॉफिट लॉस, रेशियो प्रोपोर्शन, टाइम, इसमें आई थिंक ये कितने 35-36 टॉपिक्स होंगे, ठीक है? यस सर। अब करने को ये कर सकते हो कि कोई टॉपिक ना पूरा छोड़ दो, ठीक है? या पर ऐसा मत करना है किसी टॉपिक में आधा छोड़ दिया, जो करना उसको पूरा कर लो, ताकि उसका सवाल आ जाए तो ठीक से बन ही पाए, ठीक है? एग्जैक्टली। और जो ये सारे सवाल इसमें है भी ना, ये ना डिस्कवर्स एवरीथिंग, ये ना काफी, हम लोगों ने काफी मेहनत से कोर्स बनाया हुआ है। जैसे मैं किसी के अंदर जाता हूँ, मान लो परमोटेशन कम्बिनेशन के अंदर जाता हूँ, ठीक है, और उसके हम लोग सवाल देखते हैं, लेट्स गो टू टेस्ट वन, ठीक है, एंड अटेम्प्ट क्विज। अगर आप इसके सवाल देखोगे, ये सब, जैसे ये सी सेट का सवाल है, ये सारे यूपीएससी के एग्जाम्स के सवाल हैं, ठीक है? देखो ये कितना, सी सेट 2022 का तक हम लोगों ने देख लिया। अब मैं मान लो परमोटेशन कम्बिनेशन के अगले क्विज पे जाता हूँ, ठीक है, ये भी जैसे सी सेट का सवाल है, ठीक है, आपको, यू कैन सी माई स्क्रीन, राइट? अब देखो ये सारे आरटीजी के सवाल भी सब इसी में आपको आ जाएंगे। अब आपको दिखाता हूँ मैं, ये देखो, सो दिस क्वेश्चन अपियर्ड इन स्टोर ऑफिसर डीआरडीओ, ठीक है? उसके बाद ये वाला सवाल कहाँ का है, CISF 2013, फिर एडमिन ऑफिसर BRO 2019, फिर मैनेजर CSD 17, फिर APFC 2015, उसके बाद देखते हैं एडमिन ऑफिसर GSI 18। आप देख रहे हो ये लाइक, जो बिल्कुल रेलेवेंट डिफिकल्टी लेवल है उसके बेस पे सवाल वहां लगे हुए हैं सब, हर एक ALC 2015, ये देखो कुछ भी छोड़ रखा हम लोगों ने, GSI 2018। तो इसलिए अगर आप सारे PYQ मिस कर दोगे ना, एनीवे यहाँ भी कवर हो जाएगा वो, अगर आपने मिस भी कर दिया तो PYQ, ठीक है? तो लेकिन कमिंग बैक टू योर ओरिजिनल क्वेश्चन, मैथ्स में कम करने का हमारे पास कोई तरीका नहीं। ठीक है मतलब। मैथ्स पॉलिटी जनरल साइंस, इनमें कुछ भी ज्यादा इंटेलिजेंस दिखाने का हमारे पास नहीं है। हिस्ट्री एंड अबाउट अबाउट हिस्ट्री में भी आई गया, सब कुछ होना ही है हिस्ट्री का पिछली तो। बार भी हम लोगों ने बात किया था, हाँ सर, वो मैं हिस्ट्री समझ अगर रही हूँ आपका हिस्ट्री। बैकग्राउंड नहीं है तो पूरा नहीं छोड़ दो बस। नहीं मैंने मतलब करा हुआ है, ठीक है। हाँ मतलब वो मैं हाँ बस, समझ ठीक गई है, कि हिस्ट्री कुछ अगर है करा नहीं। हुआ जल्दी से पढ़ लो बस, ऐसा कुछ ना हो। ओके सर, एक चीज और पूछनी थी मेरे को, ये जो पेपर के टाइमिंग होते हैं वो क्या टाइम होते हैं? ये तो देखिए, आप ये तो देखिए ना, यूपीएससी की साइट पे जाके देखो ना एक बार क्या है ये, तो ये तो आप लोग देख ही लोगे, नहीं नोटिफिकेशन में लिखा तो हुआ है टाइम वगैरह, अब नहीं यूपीएससी नाम नहीं डॉट हुआ। जीओवी डॉट इन एक्चुअली आपका कसूर नहीं है, हम ना धीरे धीरे ऐसे बनते जा रहे हैं कि हर चीज के वीडियो बने होते हैं तो ना लोग ये भी वीडियो पे देखते हैं कि फॉर्म निकल गया है, या फॉर्म भरने के लिए हमारे पास लोग फोन करते हैं, इट्स वेरी सरप्राइजिंग बाय द वे, कि लोगों को फोन भरने के लिए असिस्टेंस चाहिए, सॉरी, फॉर्म भरने के लिए चाहिए असिस्टेंस, विच इज क्वाइट सैड बाय द वे। एनीवे, तो हम जाते हैं एडमिन ऑफिसर, ये रहा एडमिन ऑफिसर जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, एंड क्लिक हियर, और यहाँ क्या लिखा है, अच्छा ये हमारा ओरिजिनल नोटिस है या बाद वाला है, यस ये वाला है, और आपका पेपर होगा 9 मार्च को होगा, सैटरडे है, दोपहर को 2 से 4 होगा, ऑफलाइन पेन एंड बेस्ड पेपर होगा, और बस ये आपका सिलेबस है, 2 घंटे का पेपर होगा, सारे सवाल इक्वल मार्क्स के हैं, 2 एंड 2.5 मार्क्स, ऑब्जेक्टिव होगा, पार्ट ए पार्ट बी, अच्छा ये पार्ट ए पार्ट बी का ये रेलेवेंस है कि पार्ट ए क्योंकि इंग्लिश है तो हिंदी में नहीं होता, बाकी सारे सवाल दोनों लैंग्वेज में होते हैं, आई थिंक ये हिंट दिया, एग्जैक्टली। दिस कैन बी द रेलेवेंस ऑफ पार्ट ए पार्ट बी।
यूपीएससी को वैसे गाली दे रहे थे, कुछ है रेलेवेंस। ओके, बट देयर इज अ पेनल्टी फॉर नेगेटिव, 1/3 नेगेटिव मार्क्स है, 300 सवाल है, 120 इंटू 2.5 इज इक्वल टू 300, और बस बाकी उस पेपर देके आ जाओ। 75/25 का वेटेज, इसका मतलब 100 मार्क्स का इंटरव्यू। इसका मतलब क्या हुआ सर? कि 75/25 का मतलब है 75 रिटर्न का वेटेज है, 25 इंटरव्यू का वेटेज है, रिटर्न में 120 सवाल है, 120 इंटू 2.5 इज 300, सो 300 नंबर का रिटर्न हो गया, 100 मार्क्स का इंटरव्यू हो गया। कूल या कट ऑफ के बारे में हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। वो हम पिछले हफ्ते कर चुके हैं कि कट ऑफ के बारे में बात ये है कि कट ऑफ की बात ही नहीं करना। एग्रीड सर। चलो ठीक है, एनीथिंग एल्स? नहीं ठीक है सर, थैंक यू सो मच फॉर ठीक है, योर वाइंड अप गाइडेंस। करते हैं, बाकी हमने सब कर लिया है, अब मेहनत करना तुम्हारा काम है। एक चीज पेंडिंग है हमारी तरफ से कि नेक्स्ट वीक में मुझे कुछ एफएम के लिए कुछ करना है कि तुम्हारा एफएम का जिंदगी आसान हो जाए। ठीक है, एंड आई गेस इकोनॉमिक डेवलपमेंट के भी सारे चैप्टर्स करने हैं राइट? हाँ जो आज बताया मैंने वो करना है सारा। यस, उसके सवाल आते हैं, हमने 3 सवाल तो हमने देखे हैं, राइट। या अच्छा, बाकी लोग ना थोड़ा ऐसे भी समझना है एक बार, जितना अभी तक समझ है मोटा मोटा हम लोगों को आया है जो पिछली बार पेपर था, बाकी ऑफ कोर्स इसमें कुछ वेरिएशन हो सकता है, कि देखो जो हमारा सिलेबस है, ठीक है, और हाँ सिलेबस में अब जो ये कीवर्ड है ना, ये जो कीवर्ड है प्रिंसिपल, ये अकाउंटिंग और एफएम एक एक ही कीवर्ड है, ठीक है। तो पिछली बार इसके 10 सवाल थे, 10 मार्केटिंग के थे, 10 HR के थे, 20 10 10 10 थे। अगर 10 सवाल अकाउंटिंग और एफएम के हैं, इसका मतलब ओन एन एवरेज लगा रहा हूं मैं, अकाउंटिंग के 5 हुए, एफएम के 5 हुए, मोटा मोटा एवरेज लगा रहा हूँ, राइट। अकाउंटिंग और एफएम, हालांकि कुछ चीजें ओवरलैप भी होती हैं, पर दोनों के 5 5 हो गए, मोटा मोटा है, करेक्ट। अब एफएम के 5 सवाल हैं, और एफएम को फर्दर मैंने 2 पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है, एक जो आज बताया, एक 2 पार्ट्स में, करेक्ट। इसका मतलब कि काफी ज्यादा आरओआई भी नहीं आएगा इस वाले टॉपिक से। आरओआई का मतलब है कि कितने पन्ने मैंने मेहनत की और उससे कितने सवाल बने पेपर, ठीक है। ओके, सो गाइस दैट इज ऑल तो सर फ्रॉम अगर माय। सर हम हाँ ऐसे बेस पे बात करें तो हमारा आरओआई आई गेस इंग्लिश में है, न्यूमेरिकल वाले में है राइट? राइट टू इंफॉर्मेशन हो गया, करंट इवेंट्स हो गया। ठीक है, यस। आरटीआई तो ऐसा है कि अगर एक भी सवाल गलत आ गया तो अपने आप को गोली मार लेना घर आके, हाँ सर एग्री। मतलब मत कोई, देयर इज नो सेंस कि 10 पन्ने का कंटेंट और उसमें से 10 सवाल आ रहे हैं, उनमें से एक भी गलत कर दिया तो आदमी को तो तुरंत मतलब धरती से गायब हो जाना चाहिए, अगर उसी के साथ में, एंड है से ना, कंप्यूटर एप्लीकेशन, उसमें उसमें भी सब देख चैप्टर्स पढ़ना पढ़ने पड़ेगा। हैं। हाँ लेकिन लेकिन इतना बड़ा कोर्स नहीं है कंप्यूटर का, मेमोरी रैम रोम ये सब पढ़ लीजिए, कोई वैसे भी जिंदगी भर काम आएगा, कभी दुनिया में जिस तरह का हम दुनिया में जीते हैं, ठीक है, कहीं जाओगे दुकान पे जाओगे, क्या रैम है क्या रोम, वो बड़े अच्छा कोर्स है वो, कंप्यूटर नॉलेज है कोर्स में अगर जाओगे, और इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर, वर्किंग ऑफ कंप्यूटर, सॉफ्टवेयर क्या होता है, नेटवर्क क्या है, इंटरनेट क्या है, आईटी सिक्योरिटी, कुछ एब्रीवेशन, नंबर सिस्टम। सो गाइस नंबर सिस्टम का टॉपिक काफी इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर देख लेना एक बार कि कैसे कन्वर्ज करते हैं बेस बाइनरी से वो और ये वो। इनफैक्ट इस वाले कोर्स में हमने वीडियो भी यहाँ लगाया हुआ है, जल्द इस वीडियो को देख लेना, 1 घंटे का वीडियो है, इससे भी सवाल आते हैं नंबर सिस्टम से कन्वर्जन। ओके, ठीक है गाइस, लेट्स वाइंड अप फॉर नाउ, एंड नेक्स्ट वीक 6 PM हम लोग बात करते हैं, ठीक है। ऑल द बेस्ट, थैंक यू सो मच। ओके सर, थैंक यू।